अरे आप तो वही है ना जिन्होंने तिवारी जी का हिट एंड रन केस लड़ा था। जी जी, मैं वही लॉयर हूँ। वैसे मेरी दादी ने मेरा नाम रखा था माधव मिश्रा। अरे हाँ मिश्रा जी, बहुत बड़ी दुविधा में फंसे हैं। एक शुक्ला है, ये हमारी मम्मी से जाके हमें शिकायत लगा आया। अब हमें आई गुस्सा, हम ईटा उठा के टन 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 बजा दिए इसके खोपड़ी पे। अब भड़बड़ा के खून निकलने लगा इसके। हम खड़बड़ा गए, हम इसे पकड़ के अस्पताल ले गए, पट्टी वट्टी कराए कि मर मुरा ना जाए। पर बंदा जैसे ही डिस्चार्ज हुआ है FIR दर्ज करा दिया मेरे खिलाफ। कह रहा है मैं अटेम्प्ट टू मर्डर किए, मारने की कोशिश की। अगर हम मारने की कोशिश किए होते तो ये शुक्ला बचा होता। आप बताइए मिश्रा जी। सर आपको कुछ अजीब नहीं लग रहा है क्या कि हम मारे हैं? अरे मिश्रा जी, हम बहुत गर्म खून के आदमी हैं। जरा सा खरोच आई है सर पे तो ये पगलाए हुए हैं। गोली मारे होते नहीं ने तब ये सब हरकतें देते तो हम समझ भी पाते। अभी हमें नहीं समझ में आ रहा है। आप बताइए करना क्या है अब इसमें। देखो, तुम अगर सच का साथ नहीं छोड़ोगे तो सच भी तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेगा। अरे सर खुल चुका है उसका।